इतना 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 टुकड़ा खाने से खांसी तत्काल रुक जाती है, चाहे कितनी भी भयंकर हो। कस रेलिजियोसा, ये पीपल के लिए अश्वत्थ मूले ब्रह्मा तने विष्णु शाखाए महेश्वराय पत्रे पत्रे देवाना। इसमें एक एक पत्ते में सारे देवी देवता अर्थात सभी रोगों का इलाज है। ये भी एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल, एंटी माइक्रोवायल है और कोरोना में ज़बरदस्त काम करता है। सारे संक्रामक रोगों में इतना शक्तिशाली काम करता है और इतनी अच्छी बुद्धि देता है जिसको पढ़ने में मन ना लगे। और जोड़ों में आँखों का चश्मा 3-4 महीने में उतर जाता है जो लोग इसको खाते हैं। पीपल के पत्ते 4-5 और सफ़ेद मदार का इतना टुकड़ा, इतना, और लटजीरा के ये मुट्ठी भर पत्ते और एक लौंग, एक छोटी पीपल और 1 चम्मच त्रिफला पाउडर और कोई भी नमक, सादा नमक, काला नमक, सेंधा नमक इत्यादि डालकर कच्चा भी खा सकते हैं, पीस कर खा सकते हैं। इसकी डबल मात्रा एक व्यक्ति काढ़ा बनाकर दिन भर पी सकता है। शीशी में भर लें और एक एक ढक्कन, 2-2 ढक्कन 1-1 घंटे के अंतराल में ले सकते हैं। ये इतना शक्तिशाली है। खास बात मैं बता रहा हूँ, इसको लेने से समस्त संक्रामक रोग गारंटी से ठीक हो जाते हैं। यदि किसी को रोग नहीं है, ये खाते रहेंगे तो हिंदुस्तान में कभी कोई बीमार नहीं पड़ेगा। भारत सरकार समस्त जिलाधिकारियों, समस्त राज्य सरकारों को इस संबंध में सर्कुलर भेजा गया है जिसे सभी लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। अस्पतालों में जो काढ़ा दिया जा रहा है इसी संबंधित दिया जा रहा है और निरंतर सब लोग लेते रहेंगे